Good morning to all. Myself Gurjeet Kaur. Today we are going to learn sound of I. बच्चे आज ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ sound of I. Let's start. सब तो पहले ਤੁਸੀਂ ਕੀ करना है, डेट मैंशन करनी है, डे, फिर हैडिंग लिखनी है एक लाइन छड्ड के, उस तो बाद नैक्सट लाइन ਦੇ ਵਿੱਚ लिखना स्टार्ट करना है। फर्स्ट लिखो बिग, B I G, बिग। उस तो बाद लिखो जिग, जे, जे 4 लाइन्स विच आउंदी है, I G, जिग। उस तो बाद लिखो हिम, H I M, हिम। उस तो बाद लिखो हिट, H I T, हिट। फिर लिखो किट, K I T, किट। एक फिर लिखो सिट, S I T, सिट। नेक्स्ट लिखो मिक्स, M I X, मिक्स। सो बच्चे तुसी इसे तरह ही साउंड ऑफ आई अपनी कॉपीज़ के उपर करने ने।